जैसे कि मौसम चेंज हुआ है, मौसम चेंज होने के बाद लोगों को सर्दी जुकाम खांसी की प्रॉब्लम हो रही है, उसके साथ में फीवर जैसे महसूस हो रहा है। तो ऐसी कंडीशन में आप क्या होम्योपैथिक मेडिसिन यूज करें जिससे आपका सर्दी जुकाम ठीक हो जाए। तो यदि आप सर्द गर्म से परेशान हैं, आपको छींकें वगैरह भी आती है और उसके साथ में आपको गर्मी भी महसूस होती है, फीवर जैसा महसूस हो रहा है, बॉडी में पेन देखने मिल रहा है, तो वहां पे आप एक्ोनाइट को 30 पोटेंसी में यूज कर सकते हैं। जो एक्ोनाइट मेडिसिन ये एक्यूट कंडीशन में बहुत ही अच्छा असर करती है और सर्द गर्म के लिए ये दवाई बहुत ही अच्छी है। तो इस दवा को आप 2 ड्रॉप सुबह शाम खाना खाएं से आधा घंटा पहले टंग डोज यूज कर सकते हैं। और ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और यदि अभी तक आपने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर दें और आप इससे शेयर भी कर सकते हैं। थैंक यू।